गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स. तो आज के हमारे डिस्कशन का टॉपिक है टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शंस. तो डिपेंडिंग अपॉन द प्रोसेसेस टेकिंग प्लेस इन ऑर्गेनिक रिएक्शंस को हम डिफरेंट कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं. वो कैटेगरीज कौन कौन सी है? फर्स्ट वी हैव सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, अदर आर एलिमिनेशन रिएक्शंस, देन वी कैन टेक एडिशन रिएक्शंस, अनदर वन आर पेरिसाइक्लिक रिएक्शंस. Then there is polymerization reactions. Then we have condensation reactions. And after condensation reactions, other type of reactions which we can have are isomerization reactions, so we have seen the types of reactions are substitution, addition, elimination, condensation, pericyclic, isomerization, polymerization, and there is one more, that are rearrangement reactions. तो आगे आने वाले discussions में one by one हम इन discussions, इन reactions के बारे में discuss करेंगे, जिनको classify किया गया है substitution, elimination, addition, pericyclic, polymerization, condensation, isomerization and rearrangement reaction. So here first of all we start about the first type of reactions. These are substitution reaction. So what are substitution reaction? As the name shows, it is a process where substitution takes place. Substitution ka matlab jahan par ek atom ya group dusre atom ya group ko uske compound se replace kar raha ho. So substitution reactions means replacement of one atom or group from a compound by other atom or ग्रुप. तो एक ऐसा प्रोसेस जिस प्रोसेस में एक एटम या ग्रुप दूसरे एटम या ग्रुप को रिप्लेस कर रहा हो फ्रॉम इट्स कंपाउंड, देन दैट इज नोन एज सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. एंड डिपेंडिंग अपॉन द स्पीशीज बीइंग रिप्लेस्ड, किस तरह की स्पीशीज रिप्लेस हो रही है, ऑफ कोर्स इट मे बी द रिप्लेसमेंट ऑफ न्यूक्लियोफाइल, इट मे बी द रिप्लेसमेंट ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, और इट मे बी द रिप्लेसमेंट ऑफ अ फ्री रेडिकल. तो ऑन दैट बेसिस इन सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस को हम तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं. फर्स्ट वी कंसीडर हियर इज से इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन. तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का मतलब रिप्लेसमेंट ऑफ of a weak electrophile by strong electrophile. तो एक ऐसा प्रोसेस जिस प्रोसेस में एक वीक इलेक्ट्रोफाइल रिप्लेस हो रहा हो बाय स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल, दैट रिएक्शंस आर नोन एज
of course electrophilic substitution. For example, we consider here any of the reaction that are taking place on benzene ring. Benzene ring par hone wale jitne bhi reactions hain, wo sare ke sare kaun se hain? These are electrophilic substitution reactions. So here we take the example of say halogenation of benzene. So it is observed when benzene reacts with chlorine or bromine in presence of a halogen carrier like anhydrous aluminium chloride, or in presence of another halogen carrier as a catalyst, that is ferric chloride, then one of the hydrogen atom of benzene is replaced by chlorine, and the product being formed here is, of course, now you can name the product is chlorobenzene. If you observe the reaction mechanism of this electrophilic substitution, so first step yahan pe kya hai? First step is generation of electrophile. वैसे तो आपको पता है क्लोरीन इज अ नॉन पोलर मॉलिक्यूल, जहां पे दो क्लोरीन एटम्स अटैच्ड है बाय मींस ऑफ अ क्लोरीन क्लोरीन सिंगल बॉन्ड. तो ऐसे केस में हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि क्लोरीन विल अंडरगो हेट्रोलिटिक क्लीवेज एंड रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ एन इलेक्ट्रोफाइल. बट द प्रेजेंस ऑफ दीज हेलोजन कैरियर्स लाइक एल्युमिनियम क्लोराइड और फेरिक क्लोराइड, ये जो हेलोजन कैरियर्स हैं आप देख सकते हैं, दीज आर लुइस एसिड्स. लुइस एसिड्स मीन्स दे आर हैविंग एन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी. सो बिकॉज ऑफ दैट इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी वो यहां से एक क्लोराइड आयन लेते हैं. सो व्हाट हैपेंस हियर ड्यूरिंग जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, द क्लोरीन मॉलिक्यूल से व्हेन कम्स इन कॉन्टैक्ट विद एल्युमिनियम क्लोराइड, so one of the chloride ion comes with aluminium chloride to form AlCl4- negative, or aap keh sakte hain tetrachloroaluminate ion along with the chloronium ion. Yahan pe ek chlorine ne electrons apne lose kar diye, so it is converted to chloronium ion, and now this is the chloronium ion that will act as electrophile. ठीक है, सो फर्स्ट स्टेप ऑफ द प्रोसेस इज अटैक ऑफ इलेक्ट्रो सॉरी जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल विद द हेल्प ऑफ सम हेलोजन कैरियर. देन द नेक्स्ट स्टेप इज ये जो इलेक्ट्रोफाइल है दैट विल अटैक ऑन बेंजीन रिंग रिजल्टिंग इन फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन. तो नेक्स्ट स्टेप पे होने वाली रिएक्शन को अगर आप ऑब्जर्व करें, सो व्हाट हैपेंस हियर, in this process the second step is attack of electrophile and carbocation formation. और ये जो carbocation बनता है, this carbocation is resonance stabilized. So here is benzene ring attacked by the chloronium ion, और ये pi electrons इसके साथ यहाँ पे bond बनाते हैं, resulting in formation of अब क्योंकि इस carbon से electrons गए थे तो इस carbon पे positive charge, तो it undergoes formation of a carbocation. और अब ये कार्बोकेटायन इज रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड, ये इलेक्ट्रॉन्स विल मूव ऑन दिस कार्बन एटम, सो दैट पॉजिटिव चार्ज नाउ कम्स टू दिस कार्बन एटम लाइक दिस. इन सेकेंड फेज ये इलेक्ट्रॉन्स यहां आ जाएंगे, सो दैट दिस, ठीक, सो यू कैन से
कि कार्बोकेटन इज अ रेजोनेंस हाइब्रिड इन दिस फॉर्म ऑफ वेरियस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, राइट. तो ये हो गया इसका रेजोनेंस हाइब्रिड. एंड द लास्ट स्टेप इज लॉस ऑफ प्रोटॉन. अब जो ये आपके पास कार्बोकेटायन बना था, ये वापस अपने इलेक्ट्रॉन को लूज कर यहां दे देता है बेंजीन रिंग में, और हाइड्रोजन आयन जो है वो टेट्रा क्लोरो एलिमिनेट आयन के साथ कंबाइन होके ये इलेक्ट्रॉन्स यहां आ गए, और आपको प्रोडक्ट क्या मिल गया. द प्रोडक्ट इज क्लोरोबेंजीन अलोंग विथ एयर CL3 प्लस HCl. सो दिस इज हाउ कंप्लीट प्रोसेस ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन टेक्स प्लेस. यू हैव सीन दैट हाउ द वन ऑफ द हाइड्रोजन एटम फ्रॉम बेंजीन रिंग इज रिप्लेस्ड बाय the another electrophile, and the whole process occurs via formation of a carbocation. So, इस केस में जो reaction intermediate है हमारे पास, वो reaction intermediate क्या है? These are carbocation, right? Second type of substitution reactions which you can observe in case of organic compounds are after electrophilic substitution. The second type of substitutions are free radical substitution. Free radical substitution. As again the name shows, free radical substitution ka matlab one free radical is substituting another free radical from its compound. तो एक ऐसा प्रोसेस जहां पर एक फ्री रेडिकल दूसरे फ्री रेडिकल को उसके कंपाउंड से रिलीज कर देता है, सब्स्टिट्यूट कर देता है, देन इट इज नोन एज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन. तो फॉर एग्जांपल इफ वी कंसीडर हियर द केस ऑफ लाइक हैलोजिनेशन ऑफ एल्केन्स. For example, we take the simplest case, methane when treated with chlorine in presence of sunlight results in formation of chloromethane and HCl. Ye chloromethane can further undergo reaction with one more chlorine to release one more HCl, resulting in formation of dichloromethane. And these dichloromethane again undergoes substitution with one more chlorine, releasing one more HCl. So that product is trichloromethane, which is also known as chloroform. And then one more chlorine, releasing one more HCl, resulting in formation of tetrachloromethane, which is also known as carbon tetrachloride. So, how this reaction is occurring in presence in the process via formation of free radicals. So, hamesha yaad rakhiye jo free radicals reactions hote hain, they always occur in three steps. Agar aap is process ki mechanism dekhen, to pehla step yahan pe kya ho gaya? Initiation. इनिशिएशन मतलब जहां पे रिएक्शन इनिशिएट हो रहा है और फ्री रेडिकल का पहले फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो रहा है. तो इन दैट केस क्लोरीन मॉलिक्यूल अंडरगोज होमोलिटिक क्लीवेज इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट और इन प्रेजेंस ऑफ सुटेबल रेडिएशन सो दैट इट गेट्स कन्वर्टेड टू क्लोरीन फ्री रेडिकल. दैट इज द फर्स्ट स्टेप जहां पर पहला फ्री रेडिकल बन गया. Second step is propagation. Propagation मतलब जहां पे process आगे propagate करता है. Propagate मतलब आगे बढ़ता है. और वो कब होता है? When methyl free radical, suppose methane molecule is attacked by chlorine free radical, तो it may happen कि ये chlorine free radical यहां से एक hydrogen ले ले and resulting in formation of methyl free radical and
HCl. In next step, what will happen? ये जो methyl free radical बना था, this can react with one more chlorine molecule to form say chloromethane with chlorine free radical. अब जो ये chlorine free radical बना था, इसके पास दो possibility हैं, या तो ये वापस इस chloromethane पर attack करेगा, resulting in formation of chloromethyl free radical. तो ये दो फेट हो सकते थे इस क्लोराइड के, या तो ये इस पे रादर हम कह सकते हैं, चलिए दो फेट अभी हम यहाँ पे लेते हैं, तो क्लोरीन फ्री रेडिकल या तो इस पे अटैक करेगा, तो आपको क्या मिल जाएगा, क्लोरोमेथाइल फ्री रेडिकल, या फिर ये हो सकता है कि ये क्लोरीन किसी दूसरे मीथेन मॉलिक्यूल पर रिएक्ट कर दे टू फॉर्म मिथाइल फ्री रेडिकल. अब जो ये फ्री रेडिकल्स बने हैं, दे विल अगेन रिएक्ट विद अनदर क्लोरीन मॉलिक्यूल, एंड ऐसे ये केस जो है वो चलता रहेगा, हर बार एक नया फ्री रेडिकल बनता रहेगा, एंड प्रोसेस विल कीप ऑन अकरिंग. एंड द लास्ट स्टेप हियर इज व्हाट, टर्मिनेशन. तो सेकेंड स्टेप जहां प्रोपगेशन हुआ है, जहां पर एक बार फ्री रेडिकल्स बने हैं, ये फ्री रेडिकल्स दूसरे स्टेबल मॉलिक्यूल पर कॉन्टिन्यूसली अटैक करते रहेंगे, एंड ये एक तरह से चेन रिएक्शन बन जाएगी, एक फ्री रेडिकल से दूसरा, दूसरे से तीसरा, एंड सो ऑन. बट अल्टीमेटली समवेयर द रिएक्शन हैज टू स्टॉप, कहीं ना कहीं तो रिएक्शन रुकना है. तो वो टर्मिनेशन कैसे हो सकता है? इट इज जस्ट अ चांस टर्मिनेशन, कि ऐसे केस में वेन एवर एनी ऑफ द टू फ्री रेडिकल्स कंबाइन जस्ट बाय चांस और एक्सीडेंटली, दैट रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ अ स्टेबल प्रोडक्ट. ठीक है, तो टर्मिनेशन की पॉसिबिलिटीज क्या थी? आइदर द टू मिथाइल फ्री रेडिकल्स में कंबाइन टू फॉर्म अ स्टेबल मॉलिक्यूल लाइक इथेन, या फिर क्या हो सकता था, दिस मिथाइल फ्री रेडिकल कैन कंबाइन विद वन फ्री रेडिकल ऑफ क्लोरीन टू फॉर्म क्लोरोमीथेन, और इट मे ऑल्सो हैपन दैट टू क्लोरीन फ्री रेडिकल्स कंबाइन टू फॉर्म अ स्टेबल क्लोरीन मॉलिक्यूल. ठीक है, तो ऐसे केस में जो ये हैलोजिनेशन प्रोसेस है, दैट लीड्स टू फॉर्मेशन ऑफ वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स. क्लियर? So till now we have discussed about two types of substitution, that is electrophilic substitution and free radical substitution. The third type of substitutions which we are going to discuss here is nucleophilic substitution. तो previous दो examples के experience से आपको ये तो समझ में आ गया होगा. What are nucleophilic substitutions? अगेन एज द नेम शोज, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशंस वो रिएक्शंस है जहां पे एक स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल वीक न्यूक्लियोफाइल को सब्स्टिट्यूट करता है फ्रॉम इट्स कंपाउंड, तो दैट इज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन. ठीक, तो एनी प्रोसेस वेयर अ वीक न्यूक्लियोफाइल फ्रॉम इट्स कंपाउंड इज रिप्लेस्ड बाय a strong nucleophile is known as nucleophilic substitution. For example, अगर आप केस ले nucleophilic substitution का, any alkyl halide इसको अगर हम react कराए with say aqueous potassium hydroxide, then what happens, the halogen of alkyl halide is replaced by OH group, so that the product is formation of an alcohol along with potassium halide. So that is the case of nucleophilic substitution. ठीक है, तो depending upon the reaction mechanism, किस तरह से ये process हो रहा है, इन nucleophilic substitutions को हम दो categories में classify करते हैं. First type of nucleophilic substitution is SN one reaction.
SN1 reaction, which stands for S for substitution, N for, of course, nucleophilic, and 1 stands for unimolecular. So SN1 stands for substitution, nucleophilic, unimolecular, or in other words we can say it is a case of unimolecular substitution reaction. So here what are the steps occurring? First of all, जो suppose हम alkyl halide की बात लेते हैं, तो यहाँ पर alkyl halide में से halogen अलग निकल जाता है, resulting in formation of a carbocation. आपने देखा alkyl group पे positive charge आ गया, that means there is formation of carbocation. इस process का जो ये first step है, this first step is you can say slowest and rate determining step. Clear हो गया? That is the first step. And in second step, जो ये carbocation था, that was attacked by another nucleophile, whatever it is, it may be halide, hydroxide, it may be cyanide, it may be nitro group, anything, whatever it is. So in that case, ये जो carbocation है, that is attacked by nucleophile, resulting in formation of a substituted product. और जो second step इसका है, that second step is fast step. तो आपने देखा कि इसका जो slowest rate determining step था, that was involving only one molecule of alkyl halide. इसलिए हम इसको बोलते हैं SN1 reaction. ठीक है? आप इससे confused मत होना कि reaction is occurring in two steps. Steps are two, fine. लेकिन जो slowest step है, जो ये decide करता है कि rate of reaction कितना slow या कितना fast होगा, in that case, that is decided by the slowest step. और slowest step में हमारे पास एक ही molecule है alkyl halide का. So due to presence of one molecule, इसको हम बोलते हैं SN1 reaction, unimolecular nucleophilic substitution reaction. Clear? Now if we look at the reactivity order of the different molecules towards nucleophilic substitution, तो different alkyl halides के लिए reactivity order आपको क्या मिलता है? You will observe के जो tertiary alkyl halides हैं, they are most reactive towards SN1 reaction, followed by secondary halides and followed by tertiary halides, and finally, of course, the least reactive is methyl halide. So reactivity order aapko kya mil raha hai? Tertiary halides are most reactive, then secondary, then primary, and then methyl halides. Aisa order kyun? Yahan pe do factors hamare paas kaam kar rahe hain. Pehla ek to plus I effect of alkyl groups. आगे समझ में, तो आपने देखा यहाँ पे टर्चरी अल्काइल हैलाइड में तीन अल्काइल ग्रुप्स हैं जो अपना प्लस आर इफेक्ट एक्सर्ट करेंगे ऑन प्लस आई इफेक्ट एक्सर्ट करेंगे ऑन कार्बन, जिसके वजह से कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी और इन टर्न कार्बन विल रिपेल द इलेक्ट्रॉन टूवर्ड्स हेलोजन. और आपको पता है कि यहाँ पर हेलोजन हैज टू गो आउट विद द नेगेटिव चार्ज. तो ऐसे केस में ये जो रिपल्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये इस हेलोजन को एक पुश प्रोवाइड करेगा, सो दैट ये हेलोजन आसानी से यहाँ से बाहर निकल जाएगा. ठीक है? सेकेंडरी के केस में आपने देखा दो ही अल्काइल ग्रुप्स रह गए हैं, प्लस आई इफेक्ट एक्सर्ट करने वाला फैक्टर
कम हो गया है, कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई है और हेलोजन पर लगने वाला पुशिंग फोर्स भी कम हो गया है और ऐसे केस में लॉस ऑफ जो हेलोजन है वो आसानी से नहीं होगा. प्राइमरी के केस में एक ही एल्काइल ग्रुप रह गया तो देयर इज ओनली वन एल्काइल ग्रुप एक्सर्टिंग प्लस आई इफेक्ट और ऐसे केस में पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस ऑफ हेलोजन और कम हो गई और मिथाइल में कोई भी नहीं है. तो पहला फैक्टर जो हमने यहां पर देखा इनकी रिएक्टिविटी ऑर्डर के लिए वो क्या था, दैट वॉज द प्लस आई इफेक्ट. मोर इज द नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप्स, मोर इज द प्लस आई इफेक्ट एंड इजिली द हेलाइड इज लॉस्ट. अनदर फैक्टर is the stability of carbocation. तो जैसे अभी आपने देखा कि जो SN1 reactions हैं they occur via formation of carbocations. तो in that case बनने वाला carbocation जितना ज्यादा stable होगा possibility of reaction उतनी ही ज्यादा होगी. और हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ कार्बोकेटायंस, दैट प्राइमरी कार्बोकेटायंस आर लीस्ट स्टेबल देन सेकेंडरी एंड मोस्ट स्टेबल आर टर्शियरी कार्बोकेटायंस. तो एज द रिएक्शन हैज टू प्रोसीड वाया फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायंस एंड कार्बोकेटायंस का स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या है, टर्शियरी आर मोस्ट रिएक्टिव देन सेकेंडरी एंड देन प्राइमरी, इसलिए हमको इनका रिएक्टिविटी ऑर्डर भी यही मिलता है. ठीक है, तो रिएक्टिविटी ऑर्डर हो गया टर्शियरी हैलाइड्स आर मोर रिएक्टिव टुवर्ड्स SN1 सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद प्राइमरी एंड मिथाइल हैलाइड इज लीस्ट रिएक्टिव. ठीक है, इन दैट केस इन SN1 रिएक्शन यू कैन से द रेट ऑफ SN1 रिएक्शन depends upon किन किन फैक्टर पे रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करेगा. यहां पे ऑफ कोर्स द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड, क्योंकि रेट डिटर्मिनिंग स्टेप में हमारे पास सिर्फ एक एल्काइल हैलाइड है तो इट डिपेंड्स ओनली ऑन द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड. एल्काइल हैलाइड का कॉन्सेंट्रेशन जितना ज्यादा possibility of SN1 reactions उतनी ही ज्यादा. ठीक है, दूसरा एक फैक्टर तो वी कैन से इट डिपेंड्स अपॉन, फर्स्ट फैक्टर हियर इज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड्स. तो मोर इज द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड्स फास्टर इज द SN1 रिएक्शन. एंड दूसरा फैक्टर जिसपे रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है दैट इज पोलैरिटी ऑफ सॉल्वेंट. जिस सॉल्वेंट मीडियम में ये रिएक्शन हो रहा है उस सॉल्वेंट मीडियम की पोलैरिटी जितनी ज्यादा होगी टेंडेंसी टुवर्ड्स SN1 रिएक्शन उतनी ही ज्यादा होगी. ठीक है, तो यू कैन से पोलैरिटी ऑफ सॉल्वेंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रेट ऑफ SN1 रिएक्शन. क्यों, क्योंकि आपने देखा अगेन कि एज द रिएक्शन प्रोसीड्स वाया फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायंस और अगर सॉल्वेंट पोलर होगा तो ये पोलर सॉल्वेंट कार्बोकेटायंस के फॉर्मेशन में हेल्प करता है, कार्बोकेटायंस को स्टेबलाइज होने में हेल्प करता है बिकॉज ऑफ देयर सॉल्वेशन एंड इन दैट केस द रिएक्टिविटी इंक्रीजेस. राइट, बट ऑन SN1 में रिएक्शंस देयर इज no effect of nucleophile concentration. मतलब ऐसा नहीं है कि आप सोचिए कि यहां पर रिएक्शन में दो रिएक्टेंट इन्वॉल्व है, एक एल्काइल हैलाइड और एक न्यूक्लियोफाइल, तो अगर हम न्यूक्लियोफाइल का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दें तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है. यहां पर जो न्यूक्लियोफाइल है आपने देखा कि जो रेट डिटर्मिनिंग स्टेप था हमारा उस रेट डिटर्मिनिंग स्टेप में तो न्यूक्लियोफाइल था ही नहीं. एंड इफ देयर इज नो न्यूक्लियोफाइल देयर इज नो इफेक्ट ऑफ न्यूक्लियोफाइल ऑन रेट ऑफ रिएक्शन. ठीक है, सो वी कैन से कि द SN1 रिएक्शंस आर फेवर्ड बाय द
high polarity of solvent and of course by stability of carbocations. Banne wala carbocation jitna zyada stable hoga, ease of SN1 reaction utni hi zyada hogi. Clear? And ek aur factor about SN1 reaction. Say if your reactant is optically active. अब तो आप ऑप्टिकल आइसोमरिज्म कर ही चुके हैं तो यू कैन अंडरस्टैंड. तो यहां से हम कह सकते हैं कि इफ द रिएक्टेंट इज ऑप्टिकली एक्टिव तो ऐसे केस में जो प्रोडक्ट बनेगा दैट इज ऑल्सो ऑप्टिकली एक्टिव. लेकिन अगर हम प्रोडक्ट की ऑप्टिकल एक्टिविटी को कंसीडर करें तो इन दैट केस जो प्रोडक्ट मिलेगा आइदर इट मे हैव द सेम कॉन्फ़िगरेशन एज द रिएक्टेंट इज हैविंग और इट मे हैव द ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन एज द रिएक्टेंट इज हैविंग. सपोज इफ योर रिएक्टेंट इज डेक्स्ट्रोरोटेटरी डी फॉर्म तो जो आपका प्रोडक्ट होगा प्रोडक्ट विल बी अ मिक्सचर ऑफ डी प्लस एल फॉर्म. दोनों ही पॉसिबिलिटीज आपको यहां पर मिलेंगी. क्यों? क्योंकि आपने अभी देखा कि ये रिएक्शंस प्रोसीड करते हैं वाया फॉर्मेशन ऑफ अ कार्बोकेटायन. मान लीजिए हमने कोई एक एग्जाम्पल लिया है किसी ऑप्टिकली एक्टिव एल्काइल हैलाइड का लाइक 2-chloro-butane. ठीक है, आपको समझाने के लिए मैं यहां लिख देती हूँ 2-chloro-butane. जब इसका कार्बोकेटायन बन गया तो ये क्लोराइड यहां से निकल गया. नाउ इट इज द पॉजिटिव चार्ज. अब इस केस में आइदर द न्यूक्लियोफाइल कैन अटैक फ्रॉम द सेम डायरेक्शन फ्रॉम वेयर द क्लोराइड हैज गॉन or the nucleophile can attack from opposite direction. If it comes from the same direction jahan se nucleophile gaya tha to hame wahi configuration milega jo nucleophile mein jo hamare reactant mein tha. Aur agar ye opposite se aaya to ulta ho jayega. Iska matlab kya hua ki product may be D or L or you can say it is a mixture of D or L. To is process ko hum kya bolte that is known as racemization. तो यू कैन से जो SN1 रिएक्शंस हैं दैट रिजल्ट इन फॉर्मेशन ऑफ अ रेसिमिक मिक्सचर एंड द प्रोसेस इज नोन एज रेसिमाइजेशन. क्लियर? सेकेंड टाइप ऑफ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस आर SN2 रिएक्शंस. SN2 रिएक्शंस मीन्स द रिएक्शन दैट आर नोन एज सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक बायोमोलिकुलर. इस केस में द रिमूवल ऑफ लिविंग ग्रुप जो हैलाइड यहां से निकल रहा है दैट इज एक्टिंग एज लिविंग ग्रुप एंड एंट्री ऑफ अटैकिंग न्यूक्लियोफाइल दैट टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली. एक तरफ से लिविंग ग्रुप जाना शुरू करता है दूसरी तरफ से न्यूक्लियोफाइल एंटर होना शुरू करता है. तो सपोज वी हैव द रिएक्शन ये एल्काइल हैलाइड है. इस एल्काइल हैलाइड पर ये न्यूक्लियोफाइल यहां से अटैक करेगा सो दैट इसके बीच इंटरेक्शन स्ट्रांग होना शुरू हो जाता है और इसका इंटरेक्शन अब वीक होना शुरू हो जाता है. सो दैट बीच में हमारे पास एक ऐसी स्टेट भी आती है जब हमारा कार्बन पार्ट अटैच्ड होता है टू बोथ द ग्रुप्स. थोड़ी देर के लिए यहां पर एक पेंटावेलेंट ट्रांजिशन स्टेट का फॉर्मेशन. सो दैट इज फॉर्मेशन ऑफ ट्रांजिशन स्टेट. तो यू कैन से कि जहां SN1 रिएक्शंस प्रोसीड करते थे वाया फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन SN2 रिएक्शंस प्रोसीड वाया फॉर्मेशन ऑफ अ ट्रांजिशन स्टेट. और ये जो फर्स्ट स्टेप है ट्रांजिशन स्टेट फॉर्मेशन का दैट इज अ स्लो प्रोसेस विच इज अगेन अ रेड डिटर्मिनिंग स्टेप.
एंड फाइनली इन अ फास्ट रिएक्शन ये जो लीविंग ग्रुप है वो सेपरेट हो जाता है एंड यू गेट द सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट. क्लियर? तो यहां पे अगर आप रिएक्टिविटी ऑर्डर देखें तो टर्शियरी एल्काइल हैलाइड्स की रिएक्टिविटी टुवर्ड्स द SN2 रिएक्शन इज लीस्ट. उसके बाद सेकेंडरी की और उसके बाद प्राइमरी की और फाइनली फिर मिथाइल इज मोस्ट रिएक्टिव टुवर्ड्स SN2 मैकेनिज्म. रीजन, इट इज बिकॉज ऑफ स्टेरिक हिंड्रेंस और यू कैन से स्टेरिक रिपल्शन. क्योंकि आप देख रहे हैं कि टर्शियरी एल्काइल ग्रुप में टर्शियरी एल्काइल हैलाइड में जो इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल उसको अपोजिट साइड से आना था और बिकॉज ऑफ दीज बल्कि एल्काइल ग्रुप ये जो कार्बन है वो ज्यादा कवर्ड हो गया बाय द एल्काइल ग्रुप तो आने वाले न्यूक्लियोफाइल पर लगने वाला रिपल्सिव फोर्स बढ़ जाएगा और ऐसे केस में इसको हम बोलते हैं स्टेरिक रिपल्शन और स्टेरिक हिंड्रेंस. एक चीज और है कि अगर आपका रिएक्टेंट ऑप्टिकली एक्टिव था, फॉर ऑप्टिकली एक्टिव रिएक्टेंट प्रोडक्ट भी ऑप्टिकली एक्टिव होगा लेकिन दैट विल बी विद ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन. प्रोडक्ट इज ऑल्सो ऑप्टिकली एक्टिव बट विद ऑपोजिट कॉन्फ़िगरेशन. और इस केस में हम कहते हैं देयर इज एन इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. सो यू कैन से दैट SN2 रिएक्शंस लीड टू इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. दैट मीन्स अगर आपका रिएक्टेंट डेक्स्ट्रो रोटेटरी है तो प्रोडक्ट इज लीवो रोटेटरी और अगर रिएक्टेंट लीवो रोटेटरी है तो प्रोडक्ट इज डेक्स्ट्रो रोटेटरी. तो दिस इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन इज ऑल्सो नोन एज वॉल्डन इन्वर्जन. एंड सच रिएक्शंस आर फेवर्ड बाय नॉन पोलर सॉल्वेंट्स. कैसे सॉल्वेंट्स इनको फेवर करेंगे? नॉन पोलर, क्योंकि यहां पे कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन नहीं होना है. एंड ऑफ कोर्स द रेट ऑफ रिएक्शन इज डिपेंडेंट ऑन द न्यूक्लियोफाइल कॉन्सेंट्रेशन. क्योंकि न्यूक्लियोफाइल इज इन्वॉल्व इन द रेट डिटर्मिनिंग स्टेप सो रेट ऑफ रिएक्शन इज डिपेंडेंट ऑन न्यूक्लियोफाइल कॉन्सेंट्रेशन. राइट? सो दैट इज ऑल अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन विच यू कैन ऑब्जर्व इन केस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, मे बी इलेक्ट्रोफिलिक और फ्री रेडिकल एंड न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन. क्लियर? सो दैट इज ऑल अबाउट remaining types of organic reactions that we'll be discussing in our next lecture. Goodbye till then.